क्या आप भी गले में खराश, खांसी आना, बहती नाक, आँखों से पानी आना, छींके आना, इन सारे सिम्टम्स यानी कि लक्षणों से परेशान हैं? तो आज मैं आपको एक मेडिसिन के बारे में बताऊंगी या फिर कफ सिरप के बारे में बताऊंगी जिसका नाम है कफ गोल्ड कफ सिरप। कफ गोल्ड कफ सिरप जो कि सनराइज लाइफ साइंस नामक फार्मा कंपनी का बनाया हुआ कफ सिरप है। अब हम जानेंगे कि कफ गोल्ड कफ सिरप में कौन कौन से केमिकल यूज़ हुए हैं। कफ गोल्ड कफ सिरप के अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोफेनिरामाइन मैलिएट और फिनाइलएल्फिन नामक केमिकल हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि कफ गोल्ड कफ सिरप का यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है। स्नीजिंग यानी कि छींके आना, रनी नोज, नाक का बहना, वाटरी आइज, आँखों से पानी आना, नजल कॉन्जेशन, नाक का जाम हो जाना, ड्राई कफ, सूखी खांसी, तो इन सब में आप कफ गोल्ड कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि कफ गोल्ड कफ सिरप काम कैसे करता है। समझिए, कफ गोल्ड कफ सिरप के अंदर जो क्लोफेनिरामाइन मैलिएट है वो आपका एंटी एलर्जिक है, यानी कि एलर्जी के सिम्टम्स लक्षणों में आराम देता है, जैसे कि बहती नाक, आँखों से पानी आना, छींके आना, तो इन सब में रिलीफ प्रोवाइड करता है। इसके अलावा कफ गोल्ड कफ सिरप में जो आपका फिनाइलएल्फिन है वो नज़ल डिकॉन्जेस्टेंट है, यानी कि आपको बंद नाक से आराम प्रदान करता है। आपको पता है जब आपको जुकाम होता है या फिर आपकी नाक जाम हो जाती है तो आपकी नाक के अंदर की जो स्मॉल ब्लड वेसल्स होती हैं वो सिकुड़ जाती हैं, तो ये कफ सिरप क्या करता है, उन ब्लड वेसल्स को फैला देता है। इस प्रकार आपको बंद नाक से रिलीफ मिल जाता है। इसके अलावा कफ गोल्ड कफ सिरप में जो आपका डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड है वो आपका कफ सफिशेंट है, ये खांसी आना को कम कर देता है या फिर खांसी को बंद कर देता है। आपको पता है आपके ब्रेन में कफ सेंटर होता है, उसकी एक्टिविटी को डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड रिड्यूस कर देता है। इस प्रकार आपको कफ सिरप लेने के बाद खांसी आना कम हो जाती है। अब डोज की बात कर लेते हैं। कफ गोल्ड कफ सिरप को दिन में आपको 5 ml लेना है, 2 बार लेना है, खाना खाने के बाद लेना है, 5 ml सुबह में, 5 ml शाम में। अब मैं आपको साइड इफ़ेक्ट बताऊंगी कफ गोल्ड कफ सिरप के। कफ गोल्ड कफ सिरप के साइड इफ़ेक्ट हैं जैसे कि नोजिया, जी मिचलाना, वोमिटिंग, उल्टी का होना, हेडेक, सिर दर्द, लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख का ना लगना या फिर भूख का कम लगना। प्रिकॉशन क्या है कफ गोल्ड कफ सिरप को लेके? नंबर 1, लीवर डिजीज़ में आप इसे नहीं ले सकते। इसके अलावा अगर आपकी किडनी में प्रॉब्लम है तो वहाँ पे आप इसको नहीं ले सकते हैं। प्रेगनेंसी में नहीं ले सकते हैं। इसके अलावा अगर इस कफ सिरप को लेने के बाद 1 हफ्ते बाद भी आपको खांसी आना बंद नहीं हो रही है तो अपने नज़दीकी डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं।